वेलकम टू सिनेटीवी ओडिशा। सिनेटीवी ओडिशा रे आपण समस्त स्वागत। आज हूँ 6 अगस्त 2018। आज करंट अफेयर्स नहीं कि आसी। जदि ये वीडियो भल लगे ताल निश्चय लाइक करंतु। जो मैंने आम चैनल को सब्सक्राइब करना नुआ आम चैनल को सब्सक्राइब कर दिंतु एवं आउ किसी इंटरेस्टिंग वीडियो देखापी बेल आइकन टी दबाई दिंतु। क्वेश्चन नंबर 1, क्यों भारतीय गोल्फर यूरोपीय टूर रो फिजी इंटरनेशनल 2018 खिताब जीतिले? आंसर होची गगनजीत भुल्लर। क्वेश्चन नंबर 2, भारतीय संविधान अनुच्छेद 35A केउं राज्य सह संबंधित? आंसर होची जम्मू और काश्मीर राज्य सह संबंधित। क्वेश्चन नंबर 3, वर्तमान लोकसभा द्वारा 2/3 बहुमत रे पारित 123तम सांविधानिक संशोधन कहा सह संबंधित? आंसर होची राष्ट्रीय पछुआ वर्ग आयोग। क्वेश्चन नंबर 4, MRF FMSCI इंडियन नेशनल रैली चैंपियनशिप 2018 विजेता किए? आंसर होची गौरव गिल। फ्रेंड्स, FMSCI रे फुल फॉर्म होची द फेडरेशन ऑफ मोटर स्पोर्ट्स क्लब्स ऑफ इंडिया। क्वेश्चन नंबर 5, केउं देशर राष्ट्रपति ड्रोन आक्रमण रु अल्पके वर्ती गले? आंसर होची भेनेजुएलार राष्ट्रपति ड्रोन आक्रमण रु अल्पके वर्ती गले। क्वेश्चन नंबर 6, कोणार्क सूर्य मंदिर किए निर्माण करथिले? यार आंसर होची कोणार्कर सूर्य मंदिर राजा नरसिंह देव प्रथम निर्माण करथिले। क्वेश्चन नंबर 7, डिफेंस इंडिया स्टार्टअप चैलेंज रो आयोजन केउं शहर रे करा जायथिला? आंसर होची बेंगालुरु शहर रे आयोजन करा जायथिला एवं यार अध्यक्षता करथिले रक्षा मंत्री निर्मला सीतारमण। क्वेश्चन नंबर 8, केउं स्मारक को पत्थरर स्वप्न बा ड्रीम ऑफ स्टोन्स कहा जाए? आंसर होची पंचमहल को पत्थरर स्वप्न बा ड्रीम ऑफ स्टोन्स कहा जाए। क्वेश्चन नंबर 9, डेविल एडवोकेट द अनटोल्ड स्टोरी पुस्तकर लेखक किए? आंसर होची करण थापर। क्वेश्चन नंबर 10, 15 अगस्त रु केउं सहरर समस्त 180 सरकारी विभाग रे काम कार्य पेपरलेस हेबो? आंसर होची वाराणसी। क्वेश्चन नंबर 11, विश्वर केउं जगारू पवन सह धूली उड़ी आसीथिबा जोगु अगस्त मासरे दिल्ली सहित किछि राज्य रे वायु प्रदूषण बढ़ी जाइछि? आंसर होची मध्य पूर्व व मिडिल ईस्ट रो। क्वेश्चन नंबर 12, BWF बैडमिंटन विश्व चैंपियनशिप 2018 रो महिला सिंगल्स फाइनल रे किए जीतिछंती? आंसर होची कैरोलिना मारिन। क्वेश्चन नंबर 13, उत्तर प्रदेश रो केउं रेल स्टेशन रो नाम बदली पंडित दीनदयाल उपाध्याय जंक्शन करागला? आंसर होची मुगल सराय रेलवे स्टेशन रो नाम बदली पंडित दीनदयाल उपाध्याय जंक्शन नाम करागला। क्वेश्चन नंबर 14, डिजिटल लिटरेसी लाइब्रेरी बा डिजिटल साक्षरता पुस्तकालय किए लॉन्च कला? आंसर होची फेसबुक। फेसबुक रो CEO बा संस्थापक होचंती मार्क जुकरबर्ग। क्वेश्चन नंबर 15, वर्तमान ICC टेस्ट रैंकिंग रे नंबर 1 बैट्समैन किए? आंसर होची विराट कोहली। फ्रेंड्स, ICC विषय आउ किछि जानियंतु। ICC रो फुल फॉर्म होची इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल एवं एहार स्थापना 1909 मसीह होइतिला एवं एहार चेयरपर्सन बा चेयरपर्सन होचंती शशांक मनोहर एवं एहार हेडक्वार्टर दुबई यूनाइटेड अरब रे अवस्थित एवं एहार CEO अछंती डेव रिचर्डसन। क्वेश्चन नंबर 16, वर्तमान DFCCIL रो प्रबंध निर्देशक व मैनेजिंग डायरेक्टर रूपे किए नियुक्ति हेले? आंसर होची अनुराग सच्चन। फ्रेंड्स, DFCCIL रो फुल फॉर्म जानि नियंतु। यार फुल फॉर्म होची द डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया लिमिटेड एवं यार स्थापना 2006 रे होइतिला। यार हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली ठारे अवस्थित। क्वेश्चन नंबर 17, फिकी लेडीज ऑर्गेनाइजेशन इंडियन चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री रो महिला विंग पाई केउं मोबाइल ऐप लॉन्च करिसेंती? आंसर होची WOW वाओ। फ्रेंड्स, FICCI फिकी रो फुल फॉर्म होची द फेडरेशन ऑफ इंडियन चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री। यार स्थापना 1927 मसीह रे होइथिला। यार हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली ठार अवस्थित एवं यार फाउंडर होचंती बा संस्थापक होचंती घनश्याम दास बिरला, पुरुषोत्तम दास एंड ठाकुर दास। फ्रेंड्स, WOW रो फुल फॉर्म होची वेलनेस ऑफ वुमेन।
क्वेश्चन नंबर 18 मध्य प्रदेश केउं जिल्लार प्रसिद्ध कड़कनाथ चिकेन मांस को भौगोलिक संकेत बा जीआई टैग मिलिला। आंसर होची मध्य प्रदेश झाबुआ जिल्लार प्रसिद्ध कड़कनाथ चिकेन मांस को भौगोलिक संकेत बा जीआई टैग मिलिला। क्वेश्चन नंबर 19 वर्तमान विश्वर चतुर्थ सबुठारु कम बयसर ओडीआई क्रिकेटर किए। आंसर होची रोहित कुमार पादुल। क्वेश्चन नंबर 20 वर्तमान आईपीपीबी को पूरा देश रे किए लॉन्च करिवे। आंसर होची वर्तमान आईपीपीबी को पूरा देश रे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लॉन्च करिवे। आईपीपीबी रो फुल फॉर्म होची इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक।